हेलो दोस्तों, नमस्ते। आज हमारे पास टीवीएस रेडियन बाइक है जिसका हम आज चैन किट चेंज करने वाले हैं और फुल इंजन काम किए हैं। तो पहले वीडियो हम छोड़ चुके हैं। इसका थोड़ा सा दिक्कत था, ये चेम्बर नहीं मिल रहा था तो इसमें नया इंस्टॉल कर दिए हैं। बाकी इसका चैन किट चेंज करते हैं। आप लोग वीडियो में बने रहें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहें। चलिए आज चेंज करते हैं। ये देखिए, इसको खोलना नहीं आता, इसको सिखा रहे हैं बढ़िया से। तो इंसल्ट करा देगा हमको तुम। देखिए, अभी इसका हाथ फ्री नहीं हुआ, फटाफट काम नहीं करता। कब जाके अच्छा सीखेगा। इसका फेस देखते हैं कितना करिया है। चलिए, चारों बोल्ट खोल चुका है। अब नया इंस्टॉल करते हैं इसमें। बाइक इसी का है, तब देखिए कितना मेहनत से साफ कर रहा है और दूसरा का ऐसे ही छोड़ देता है। बताइए कैसा नाइंसाफ़ी है। देखिए चैन किट का प्राइस, ये हमारा चैन किट का डब्बा है टीवीएस का, देख रहे हैं। देखिए ये हमारा चैन किट है। देखिए चैन किट बिठा रहा है। हाँ, नहीं तो फिर वापस नहीं चल जाएगा स्टेक। तरीका है, आप लोग वीडियो शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। आप लोग भी कर सकते हैं जैसे ये लड़का कर रहा है। कि सारा बोल्ट फंसा दिया, अब इसको फुल टाइट करेगा। देखिए इसको रिंच पकड़ने का लूर नहीं है, जो कि रोज हम सिखाते हैं। अब देखो ठीक से पकड़ के रखा है, पूरा फुल टाइट। अब ना, अब जितना समाग उतना कस के लगाना है। हाँ, तुम्हारा ही गाड़ी है, खुलेगा तो तुम समझेगा, हमको उससे क्या मतलब है। ये देखिए पूरा ताकत लगा रहा है। चलो, ये लोग का छट्टी का दूध मिट्टी में ही सुधरेगा। एक न एक सामान भूलिए जाता है। हाँ, ये लोग देखिए टायर लगा रहा है। और ये वीडियो बनाते बनाते हमको एक शायरी याद आया है। बोल दे। बोलते हैं, जब तुम्हें लगे कि हमारे पीछे कोई नहीं है तो समझ जाना दोस्त कि जिंदगी ने कुछ बड़ा करने का मौका दिया है। चलो इसी बात पे फटाफट टायर इसका लगाओ। एक शायरी सुना दिए हैं और टाइम वेस्ट नहीं करो। लोगों में दिखा लगा